आप सभी ने मीडिया में तबाही की तस्वीरें देखी होंगी। म्यांमार में हाल ही में 7.7 तीव्रता का भूकंप आया था। भूकंप में मरने वालों की संख्या 1000 से अधिक थी और काफ़ी लोग इसमें घायल हुए। उन तस्वीरों को देखकर मन विचलित हो जाता है और आंखों में आंसू आ जाते हैं। The whole building collapsed. भारत ने इस भूकंप राहत में सहायता करने का बीड़ा उठाया और एक ऑपरेशन ब्रह्मा की शुरुआत की।